अब कुछ ऐसा हो रहा है जिसने एक झटके में घुटने पर ला दिया समस्त मानव जाति को। उड़े जा रहे थे, उड़े जा रहे थे। कोई चांद पर कब्जे की तैयारी कर रहा है तो कोई मंगल पर। कोई सूरज को छूने की कोशिश कर रहा है तो कोई अंतरिक्ष में आशियाँ ढूंढ रहा है। कहीं धर्म के नाम पर दंगे हो रहे हैं तो कहीं जाति के नाम पर अत्याचार। छोटे छोटे बच्चों के बलात्कार किए जा रहे हैं। मानव जाति तो जैसे समाप्त हो चुकी है। ईश्वर ने मानो एक संदेश दिया है, मैंने तो तुम लोगों को रहने के लिए इतनी खूबसूरत धरती दी थी, तुम लोगों ने इसे बर्बाद करके नर्क बना दिया है। मेरे लिए तो आज भी सब एक छोटे से परिवार की तरह हो। मुझे नहीं पता कि कहाँ चीन की सीमा ख़त्म होकर भारत की सीमा शुरू होती है। मुझे नहीं पता कि कहाँ ईरान है और कहाँ इटली और कहाँ अमेरिका। ये सब तुम लोगों ने बनाया है। मुझे नहीं पता कि कौन ईसाई है, कौन मुस्लिम, कौन हिंदू और कौन बौद्ध। मुझे नहीं पता कि कौन ऊंची जाति का है तो कौन नीची जाति का। मैंने तो सिर्फ इंसान बनाया था। क्यों एक दूसरे को मार रहे हो? प्यार से नहीं रह सकते हो क्या? जानते हो कि सब छोड़कर मेरे पास ही आना है, तब भी छीना झपटी कत्लेआम मचा रखा है। अभी तो मैंने तीसरा नेत्र थोड़ा सा ही खोला है। समझ जाओ और सुधर जाओ, फिर मत कहना कि मैंने मौका नहीं दिया।